हेलो फ्रेंड्स, एक बार फिर से स्वागत है आपका अल्टीमेट क्लासेज में। आज हम बात करेंगे राजस्थान एलडीसी भर्ती 2018 पर। जी हाँ दोस्तों, जो राजस्थान एलडीसी का पेपर हुआ है अभी टाइपिंग का, उसमें जो आपके जो 10 चरणों में एग्ज़ाम आपके कंप्लीट हुआ है, उसमें जो टाइपिंग से जुड़ी कुछ बातें करेंगे। लाइन छूटने पर जो क्या होगा, शब्द डिलीट होने पर क्या होगा, या फिर एक लाइन पूरी छूट जाने पर पूरा जो नंबर है वो कैसे होगा, क्या होगा, तो उसके बारे में हम बात करेंगे। तो बने रहिए वीडियो में हमारे साथ। दोस्तों, वीडियो स्टार्ट करने से पहले आपसे रिक्वेस्ट है कि आपने अभी तक हमारा चैनल अल्टीमेट क्लासेज अगर सब्सक्राइब नहीं किया तो इस लाल बटन पर क्लिक करके हमारा चैनल सब्सक्राइब कर सकते हैं और इस बेल आइकन को प्रेस करके नोटिफिकेशन को ऑन कर सकते हैं। तो दोस्तों, वीडियो में हम बात करेंगे टाइपिंग संबंधी बातें। तो दोस्तों, जो टाइपिंग संबंधी क्या बातें हैं, तो टंकण गति परीक्षा के दौरान दोनों भाषाओं में एक लाइन छूट जाने पर आगे को समस्त टंकित भाग सारा गलत बताया जाना। मतलब कि कुछ कैंडिडेट कह रहे थे कि अगर दोनों भाषाओं हिंदी और इंग्लिश में से एक लाइन है ना जो छूट जाने पर जो है ना सारा भाग गलत हो जाएगा। मतलब कि आपके सारे जो 25 नंबर का टेस्ट होता है वो 25 नंबर टोटल है जो आपके माइनस हो जाएंगे। ऐसा आपके जो ये नहीं है, गलत है ये, ठीक है। दूसरी लाइन आपके पढ़ के बताता हूँ। टंकन गति परीक्षा के दौरान 3-4 शब्दों का लगातार छूटना अथवा 3-4 शब्दों को गलत टंकित होना, इसके बाद शेष टंकित भाग गलत बताया जाना। तो दोस्तों, यदि आपके लगातार 4 वर्ड रोंग हो जाते हैं, 4-5 वर्ड रोंग हो जाते हैं, तो अगला जो टोटल है शेष भाग जो है पूरा गलत जो होना ये इसमें बताया गया है। और तीसरी लाइन में आपके लिखा गया है टंकन गति परीक्षा के दौरान एक पंक्ति की पुनरावृत्ति होने पर इसके बाद शेष टंकित भाग गलत बताया जाना। जबकि बोर्ड द्वारा टंकन गति एवं दक्षता परीक्षा हेतु जारी दिशा निर्देश में ऐसी कोई बिंदुओं को शामिल नहीं किया गया। दोस्तों, ये तीसरी लाइन में साफ साफ लिखा है कि ऐसा मतलब कहीं पे भी आपके दिशा निर्देश में कहीं पे भी शामिल नहीं किया गया। तो दोस्तों, आपको डरने की बिल्कुल भी ज़रूरत नहीं है। जो आपने टाइपिंग की है, आपके एक वर्ड रॉन्ग है तो एक वर्ड के नंबर कटेंगे, 2 वर्ड रॉन्ग है तो 2 वर्ड के नंबर ही कटेंगे। अगर आपके एक लाइन स्किप हुई है तो उस लाइन के आगे वाला सारा भाग आपके रॉन्ग नहीं माना जाएगा। बेफिक्र रहिए, आपके जितने नंबर टोटल होंगे उतने नंबर ही काउंट होंगे। और जो आपके ऐसे अफवाह फैला रहे हैं कि आपके पूरी जो है मतलब एक लाइन छूट जाने पर पूरा आपके 25 नंबर माइनस हो जाएंगे, ये बिल्कुल भी गलत है। आप टेंशन मत लिए और रिज़ल्ट का वेट कीजिए। रिज़ल्ट आपके देखो कब जारी होता है। अगर रिज़ल्ट जारी होता है आपको इन्फॉर्मेशन हमारे चैनल पे मिल जाएगी। अगर आपने हमारा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए और बेल आइकन को भी प्रेस कर लीजिए। और वीडियो अच्छा लगे तो प्लीज़ लाइक कर दीजिए। थैंक यू वेरी मच दोस्तों।